ये एरिया ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए। नहाना आए या ना आए, नहाना चाहिए। कितनी तेज आ रहा पानी। ओ भाई। इसके नीचे जो जाएगा उसे याद आ जाएगी अपनी नानी। ये गाइस देखो क्या मस्त वाटरफॉल है और इतने ऊपर से आ रहा है यहाँ पे। हेलो मम्मी। ना बढ़िया तो ठंडा पानी ठंड लग रही है। ये नहाने को ये तैयार है। गंदा हो गया जा। इस समय बारिश हो रही है तो पानी का फ्लो भाई बहुत ज्यादा तेज है। ये देखो मैं ना क्या हूँ क्या बनवाऊँ तुझे बाहुबली। कौन है वो, कौन है वो, कहाँ से वो आया? मुरादाबाद से। ये लड़की मेरे साथ फोटो खिंचवाने आई है मम्मी। बोलो तो बहू बना दूँ आपकी। पूरी वीडियो देखनी है तो जल्दी से इस लिंक पे टैप करो।